हेलो दोस्तों, कैसे हो आप। आज हम आपको बताएंगे कि डॉक्टर जुनेजा कफ राहत सच में काम करता है या नहीं, इसलिए हमारी वीडियो को पूरा देखिएगा। 1 महीने मैंने इसको यूज और टेस्टिंग करके देखा है और मैं जो भी रिव्यू देता हूँ सबसे पहले इसको यूज करके देखता हूँ, उसी के बाद आपको बताता हूँ। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों आपके लाइक और सब्सक्राइब से हमें और वीडियो बनाने की मोटिवेशन मिलती है। जब आपका सपोर्ट हमारे साथ होगा तो हमें लगता है कि आपके लिए और नए नए वीडियो लाए। आपके सपोर्ट के बिना हमारा कॉन्फिडेंस जीरो हो जाता है, इसलिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं कि मेरे पास ये 100 ml का डॉक्टर जुनेजा का कफ राहत है और इसकी प्राइस 93 रुपये है और इसकी वैलिडिटी इसको बनाने से लेकर 3 साल तक रहती है। दोस्तों, किसी भी चीज़ को यूज़ करने से पहले आपको ये ज़रूर देख लेना चाहिए कि उस चीज़ को बनाने में कौन कौन से मटेरियल का यूज किया गया है। तो इस कफ राहत को बनाने में एष्टी मधु, तुलसी, कंटकारी, बनफसा, वासा, पीपली, कुलांजन, तालीस पत्रा, शुंठी, सटी, सतपुदीना, शहद और चीनी का यूज किया गया है और ये सारे नेचुरल इंग्रेडिएंट्स हैं। इसमें बताया गया है कि इस सिरप को आप खांसी होने पर, मुंह में कफ आने पर, बंद गले और बंद नाक को नॉर्मल करने में इसका यूज किया जाता है। और इसमें बताया गया है कि 6 साल से कम उम्र वाले बच्चों को आधा चम्मच इस सिरप के साथ दिन में 3 बार लेना है। 6 से 12 साल के बीच वाले बच्चों को 1 चम्मच सिरप के साथ दिन में 3 बार यूज करना है और 12 साल से ज़्यादा वाले बच्चों को 2 चम्मच सिरप के साथ 3 बार यूज करना है और आपको गुनगुने पानी के साथ इसको लेना है। ये सिरप पूरे परिवार के लिए है, क्योंकि इसका कोई भी यूज कर सकता है। तो दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूँ कि 1 महीने इसको यूज़ करने के बाद मुझको इसका कैसा रिजल्ट मिला। तो दोस्तों, ये सिरप थोड़ा धीरे काम करता है, क्योंकि इसमें सारे नेचुरल इंग्रेडिएंट्स हैं। इनका कोई साइड इफ़ेक्ट तो मुझे देखने को नहीं मिला। कोई भी उम्र वाला इसका यूज़ कर सकता है, लेकिन अगर आपके हेल्थ से रिलेटेड कोई और प्रॉब्लम है तो एक बार किसी हेल्थ एक्सपर्ट से ज़रूर पूछ लें, ताकि पता चल सके कि ये सिरप आपको सूट करेगा या नहीं। ये सिरप स्लो काम करती है, ये आपको सर्दियों की बीमारियों से इतना तो आराम नहीं दिलवाती है, असर करने में काफ़ी टाइम लेती है और ये इतनी असरदार नहीं लगी मुझे जितना मैंने सोचा था। इसकी एक अच्छी बात है कि इसका कोई साइड इफ़ेक्ट देखने को नहीं मिला। फिर भी दोस्तों, आप अगर चाहो तो एक बार इसका यूज़ करके देख सकते हो कि आपको कैसा सूट करती है। तो दोस्तों, आपको हमारा वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताइए। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए, अगर अच्छा नहीं लगा हो तो भी हमें कमेंट में ज़रूर बताइए और हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों, वीडियो देखने के लिए थैंक्स। आपका दिन अच्छा रहे।